बदलते मौसम में अक्सर हमारी इम्यूनिटी लो हो जाती है, तो आज बनाते हैं इम्यूनिटी बूस्टर टोमेटो सूप। तो हमने टोमेटो पे कट लगाया और उसको बॉईल कर लिया, पील ऑफ करके प्यूरी बनाई। फिर एक पैन में हल्का सा बटर और जीरा डाल के प्यूरी डाल दी। फिर उसमें हल्का सा नमक और काली मिर्च डाला और उसको अच्छे से एक बॉयल तक पका लिया। अब हमारा टोमेटो सूप रेडी है। इसको एक बोल में हमने सर्व किया। ओके, बाय एंड एन्जॉय।